हेलो फ्रेंड। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है BS6 गाड़ी के हेडलाइट के वायरिंग डायग्राम के ऊपर, जिसके अंदर हमारे हेडलाइट में ना तो ना तो हमारा फ्यूज होता है ना रिले होती है। जो सारा सिस्टम है हमारा VCM के थ्रू होता है। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, हमारा ये हेडलाइट का डायग्राम क्या होता है। तो फ्रेंड, आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे टॉपिक के ऊपर और भी वीडियो बनाऊं, जैसे कि हमारे BS6 में अभी पार्किंग है, इंडिकेटर है, हॉर्न हो गया, वाइपर मोटर हो गई है, स्टार्टिंग डायग्राम हो गया, हमारा चार्जिंग सिस्टम हो गया। अगर आप चाहते हैं कि मैं इन टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे इस वीडियो पे 100 लाइक दीजिए। मैं आपको ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूंगा। ये हमारा VCM होता है BS6 में, और आप देख सकते हैं यहाँ पर VCM लिखा हुआ है। इसके इस प्रकार के दो अलग अलग सॉकेट होते हैं और देखने में ये कुछ इस प्रकार का है। तो चलिए अब हम एक बार इसके कपलर पे नज़र मारते हैं, उसके बाद हम अपना डायग्राम पर आएंगे। इसका एक कपलर कुछ इस प्रकार को देखने को मिलेगा। दूसरा कपलर कुछ ऐसा होता है, आप देख सकते हैं यहीं पे हमें इसकी मार्किंग दिखाई देगी। A से Z तक होता है, और जहाँ पर हमारा लाइन है 1 नंबर, ये 2 है, ये 3 है, और जहाँ पर ये 4 नंबर लिखी हुई है। इसकी पहचान के लिए इस पर वायरिंग पे लिखा हुआ है कपलर के ऊपर VCM कनेक्टर X2, और दूसरे कपलर पे हमारे ये लिखा होता है VCM कनेक्टर X1। तो अब बात करते हैं हमारे हेडलाइट के डायग्राम के बारे में। तो जैसा कि आपने अभी वीडियो में देखा है, हमारे जो VCM होता है उसके कपलर में पे कुछ ऐसा लिखा हुआ मिलेगा। इसमें 4 लाइनें होती हैं। ये जहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो आपको 1 नंबर जहाँ दिखाई देगा, 2 नंबर जहाँ, 3 जहाँ पर और 4 जहाँ पर। और इसमें ABC लिखी होती है, ABCDEFGH। आई नहीं है दिया हुआ इसमें, JKL और M। तो ये 1 नंबर की A से और M तक की हो गई, ये 2 नंबर की A से M तक हो गई है, ये 3 नंबर की A से और ये M हो गया, और ये 4 नंबर का A से और M तक ABC लिखी होगी, जिसमें I नहीं है। तो चलिए, आप ये अच्छी तरह समझ गए होंगे। ये मैंने इसलिए बनाया और इसलिए समझाया क्योंकि हमें ये चीज आगे आने बहुत ही जरूरत पड़ने वाली है। इसके ऊपर ही हमें काम करना पड़ेगा। तो ये हमारा कॉम्बिनेशन स्विच है। इसके अंदर एक वायर आएगा अर्थ का, जो इसके अंदर अर्थ आएगा। उसके बाद जो कॉम्बिनेशन स्विच होता है, इसका 11 नंबर पिन यहाँ पर मैंने दिखाई हुई है। 11 नंबर पिन से जैसे हम हेडलाइट चालू करेंगे और हाई बीम में हम कॉम्बिनेशन स्विच को रखेंगे, तो 11 नंबर से पिन से हमारा अर्थ आएगा। अर्थ वो आएगा तो हमारा जो ये VCM है, जिस अभी हमने वीडियो में देखा था, इसमें 2 कपलर होते हैं, जिसका एक का नाम X1 है और एक का नाम X2 है। तो जो कॉम्बिनेशन के 11 नंबर वायर में जब ये पिन में से जो वायर आ रही है वो X2 में, VCM के X2 कपलर में 4D, आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ 4D लिखा हुआ है। तो 4D का मतलब क्या है? ये हमारी 1 2 3 4 नंबर लाइन हो गई है, और D हमारा पिन हो गई है। तो हमारे ये 4 नंबर पिन वो लाइन है। तो A B C और D, यहाँ पर वो हमारे कॉम्बिनेशन स्विच का 11 नंबर की जो पिन है हमारे यहाँ पर आएगी। कौन से कपलर में? X2 कपलर में। और अगर हम हमारे कॉम्बिनेशन स्विच को लो में करेंगे तो उसके 9 नंबर पिन से हमारे कहाँ पर आएगी? F3 में। तो F3 कौन सा होगा हमारा? ये हमारी 1 नंबर लाइन है, ये 2 नंबर लाइन है, ये 3 नंबर लाइन है। 3 नंबर के F में आएगा। तो ये हमारा A हो गया, B हो गया, C D E और F। तो इस वाली पिन में हमारा ये आएगा। जो हमारे ये 11 नंबर पिन है, ये 4D में तो जा रहा है और 1B में भी जाएगा। तो ये जहां से एक ही तार आएगा, ये 2 अलग अलग पिनों में जाएगा। तो ये हमारा 1B हो गया। तो 1B का मतलब हमारा पहली वाली लाइन में, और पिन नंबर B, A और B हमारा इसमें आएगा। तो जहां तक आप क्लियर समझ चुके होंगे, कॉम्बिनेशन स्विच से 11 नंबर पिन से में से अर्थ आएगा, जो हमारा 4D में जाएगा और 1B में जाएगा। और जो हमारा लो बीम होता है, यहाँ हमने लिखा हुआ भी है,
आपको ध्यान दिलवाने के लिए कि ये हमारा लो बीम है, ये कॉम्बिनेशन स्विच के 9 नंबर पिन से आएगा और 3B में जाएगा, सॉरी 3F में जाएगा। जैसे कि हमारे BS4 गाड़ियों में होता था, कॉम्बिनेशन स्विच से करंट निकलता था। तो फ्रेंड BS6 में यहाँ पर करंट नहीं आता, यहाँ से हमारा ये हाई बीम के लिए, लो बीम के लिए अर्थ आएगा। तो जैसे हमारे ये X2 में जो भी हमारा, चाहे हमारी हाई बीम या लो बीम में जिसमें भी अर्थ आएगा, ये ईसीएम वीसीएम उसी को ही यहाँ से करंट सप्लाई करेगा। मान लीजिए हमने हेडलाइट चालू करी और हमने हाई बीम में रख लिया, तो हाई बीम हमारा कौन सा कहाँ से आएगा, ये X2 में से ही इनपुट निकलेगा हाई बीम के लिए। हमने लिखा हुआ है, यहाँ से 2 तारें निकलेंगी। कहाँ से निकलेगी, हमारे ये राइट साइड के लिए जो तार है वो 1M में निकलेगी। तो हमारा 1M कौन सा हुआ, तो ये हमारी 1 नंबर लाइन है, तो इसमें हमारा M यानी यहाँ लास्ट में जहाँ इस पिन से हमारा निकलेगा। कौन से कलर का तार होगा, वो पिंक कलर का तार होगा और वो हमारे राइट साइड के हाई बीम में चली जाएगी। और हमारे लेफ्ट साइड की राइट के लिए वो जाएगा M2 में की, यानी हमारा ये 2 नंबर लाइन हो गई और M मतलब यहाँ से हो गया। तो ये हमारा जो 2M में से जो वायर निकलेगा वो हमारा लेफ्ट साइड के हाई बीम में चला जाएगा। अगर जब हम कॉम्बिनेशन स्विच को उसमें डिपर में ले जाएंगे, लो बीम में ले जाएंगे, तो हमारे ये तो सप्लाई बंद हो जाएगी। तो हमारा X1 में से जो करंट निकलेगा वो M1 में निकलेगा। तो हमारा X1 वाला ऐसा कपलर होगा, तो उसमें वो 1 के M वाली पिन में से जो निकलेगा वो हमारे राइट में चला जाएगा और ये वाली पिन हमारी लेफ्ट में चली जाएगी M2 2M से, यानी 2 नंबर लाइन का, और M वाले से जहां हमारे राइट साइड में चले। अब बात करते हैं हम हमारे इस डायग्राम के वायरिंग कलर के बारे में। तो हमारा जो कॉम्बिनेशन स्विच होता है, इसके अंदर जो हमारा अर्थ जाएगा वो ब्राउन कलर का होता है। जैसे हर गाड़ियों में जो हमारा अर्थ होता है वो ब्राउन कलर का ही होता है। तो हमारा जो कॉम्बिनेशन स्विच से हाई बीम के लिए अर्थ निकलेगा, उसका जो कलर होता है वो ऑरेंज कलर का होता है, उसके ऊपर सफेद लाइन होती है। कॉम्बिनेशन स्विच से जो हमारे लो बीम के लिए अर्थ वाला वायर निकलेगा 9 नंबर पिन से, उसका जो कलर है वो लाल कलर होता है, उसके ऊपर नीली लाइन होती है। तो X2 में से जो हमारे BCM है, X2 में से हमारा हाई बीम के लिए जो राइट साइड की हमारी लाइट होती है, उसके लिए जो हाई बीम की लाइट वायर निकलेगा उसका कलर होता है पिंक, और लेफ्ट साइड के लिए हाई बीम का जो कलर होता है वो होता है पिंक के ऊपर सफेद। उसी प्रकार अगर हम लो बीम की बात करें तो राइट साइड की जो हेडलाइट है उसमें हमारे जो लो बीम की वायर जाएगी वो नीले कलर की होती है, और लेफ्ट साइड के लिए जो हमारी होती है वो नीले पे सफेद होती है। तो हमने ये सारे तारों पे लिख दिए, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो आपको काम करने के लिए मददगार होगी। तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए। मैं आपको हर वीडियो में बार बार कह रहा हूं कि फ्रेंड हमें अपना फीडबैक दीजिए, तो हम आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। क्योंकि व्यू तो हमारे 500 600 जा रहे हैं, लेकिन लाइक आ रहे हैं 10 11 12। ऐसा तो नहीं हो सकता फ्रेंड, आप लाइक करने में बहुत कंजूसी कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी वीडियो और मिले, अभी तो हमने सिर्फ हेडलाइट का बनाया है, अभी हमें इंडिकेटर का भी बनाना है, वाइपर मोटर का बनाना है, पार्किंग का बनाना है, ब्रेक स्विच का बनाया जाएगा। हमारा स्टार्टिंग डायग्राम हो गया, हमारा चार्जिंग सिस्टम का हो गया। ऐसे ही बहुत सी डायग्राम है। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी वीडियो और बनाऊं तो मुझे इस वीडियो पे 100 लाइक आप दीजिए, मैं आपको ऐसी और वीडियो दूंगा। तो फ्रेंड, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमेशा खुश रहिए। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर।